और आपकी मम्मा बेटा खाना बनाती हैं या फिर आपकी वाइफ? मम्मी, डाउट ही नहीं है कुछ इसमें यार। यार सारे लड़कों को अपनी मम्मा का हाथ का खाना बेटर यार तो लगता इसका है। ना बहुत ही लॉजिकल सिंपल आंसर है, नॉस्टैल्जिया। सिंपल आंसर सॉरी है, क्या आंसर है? नॉस्टैल्जिया। आई थिंक देयर इज नो कंपैरिजन। मेरी बीवी को भी उसकी माँ के हाथ का खाना अपने खाने से बेटर लगता होगा, फॉर श्योर है ये वाला, क्योंकि वो इतने साल तक खाया है। तो मेरी माँ का खाना मैं तब से खा रहा हूँ जब से मैं मतलब खाना शुरू किया है, पहला सॉलिड फूड खाना शुरू किया है। तो मेरी मसल मेमोरी में वो इतना गड़ा हुआ है कि मेरे को उससे ज़्यादा टेस्टी कोई लग ही नहीं सकता। एक तो ये औरतों ने बना देता ये मोमोज बॉय हैं, ये मोमोज बॉय है, तो तुम्हें हमने बोला तुम पापाज प्रिंसेस हो, तो